मदन लाल जी, पिताजी का नाम? टीमाराम जी। किस जाति से आप? मीणा। मीणा। आपके खांसी आ रही थी, कितने साल से आ रही थी, कितने समय से आ रही थी? वो साल हाल से नहीं आई थी, 6 महीने से। 6 महीने से स्टार्ट हुई थी, कोई दवाई लागू नहीं हुई थी। खूब दवा ली थी आपने? हाँ। कितनी दवा ली थी आपने? कोई मापो ने कहा हमें ले रही हो ने एडी पोजीशन मतलब पहले 12 महीने पहले खांसी आई थी आपको, उस समय की बात कर रहा हूँ। एक लपड़ो भरे है, हमारे हार्ट दर्द है, वो हार्ड्रो पेशेंट दे वाला हार्ट है, हार्ड्रो पेशेंट हो ना सर्दे लागला थी मंगर पड़ गया। उसमें 6 महीने दवा ली थी, उस जगह कण खतरनाक दुखे भी है एक्स्ट्रा में बताई, बाकी मुसीली कोशिश प्रमाण पत्र मामले लपड़ो घणो है। 12 महीने दवाई जरूर मां काम करी, खांसी जरूर खत्म करी। हाँ, 12 महीने पहले दवा ली थी, इससे आप पे आराम हुआ और कई दवा से ठीक नहीं हुआ था। नहीं मतलब ही नहीं एडी दवा ले ले और इससे पूरा आराम हुआ आपके खांसी का? पूरा 1 साल तक। 1 साल तो कोई तकलीफ नहीं ये हुई? वो घी तेल मन खावा सब मना है। और 12 महीने बाद में आज वापस आप दवा लेने आए हो? और हमारे राखी जे खोको हाँ, मैं खा तो मेरे जरूरत पड़ी। कुल 12 महीने पहले बीमार हुए थे, 6 महीने खांसी चली, खूब इलाज लिया, फिर आपने अचल का प्लस लिया, उससे आप ठीक हो गए और 12 महीने कोई शिकायत नहीं हुई। अब वापस शिकायत हुई, इसलिए दवा लेना है तो आप खाने पीने परहेज करके दवा लेना। खावा पीवा परहेज में अचार खटाई मिठाई तली ये सब बंद करनी पड़ती है। और गरम चाय तक परहेज आपकी जानकारी आप लोगों को देना, हम भी आपका वीडियो लोगों को बताएंगे, लोग इतना लोग ठीक हुए तक आगे लोग ठीक होंगे। हकीकत बात है, ओरिजिनल बात है। आप भी लोगों को बताना, संदेश देना सही, ये धर्म का काम है कि खूब लोग परेशान है, लाखों रुपए खर्च करते हैं और 10,000 बिगाड़ देते हैं और ठीक नहीं होते। सवाल ही ने पालनपुर का अहमदाबाद थे जाओ, अहमदाबाद जाके पालनपुर जाके फिर ठीक नहीं होते और फिर 200-300 ठीक होता, तो ये तो धर्म का काम है। अरे और हैंगा दिखाओ कौन, तो ये धर्म का आप भी चालो ना, हम आपकी ये वीडियो की जानकारी आगे लोगों को पहुंचाएंगे। आपके पास कोई फोन आवे तो सही जानकारी देना आप। और फोन मा जोड़े से आपका कोई तो आपका जानकारी लोगों को पहुंचाएंगे, तो आप भी सही जानकारी देना। आप भी देश के काम में, धर्म के काम में आपकी भागीदार निभाना, ठीक है ना? बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। एक तो गर्म